आतिफ क्या कह रही है इधर? Bring up voice chat. क्या बोल रहे हो? कुछ है तेरे काम की चीज है तो भी बच्चा पकना सुन ना ली मुंह से मेरे कुछ बोल ना। आती भाई ने एक आतिफ अपॉर्चुनिटी दी है। अगर हम दोनों ये साथ चीज में की जाएंगे ना हमें कुछ मिलेगा। क्या मिल सकता है? देखने के लिए मिलेगा सिर्फ। कुत्ते बेगैरत इंसान, तेरी शादी हो गई है, कुछ शर्म कर ले। तेरे 2 बच्चे हैं अब। क्या कह रहे हो? बात पता चलेगी तो फिर बात करेंगे ना। डिपेंड करता है कि प्राइस क्या है। फिर तो बंदा चलो रद्दत भी करता है आने की। वो पूरी स्क्वाड आ गई साइड पे। ना कर। Marked a side पे? location. हाँ ठीक है, एक गया। यार एक ले तो गया था यार, आप लोगों ने साथ ही नहीं दिया। उसका एक मनोस मुझे लग गया पूरा। स्नाइपर भाई, पूरी स्क्वाड लेके जाने के बाद ना मूव करना है यहाँ पे। गया कम टोपी राजपूत गया, स्नाइपर भी गया, जोकर भी जोकर ने मार दिया से बंटी को। बंटी बाबा चलो, मेरे से नोटिफिकेशन आ रहे हैं। आते भाई अमोट करो फटाफट अमोट करना प्रो वाला। तुमने बेटा एक यार, मेरे हाथ में एक दिन लगी थी, मैंने उस बंदे को पूरा लेके दम लिया था। उसका बैक उड़ के बंदा आता है। I'm out. Need ammo. जो मैं लेके गया। चलो I'm out. खैर है। Need ammo. कोई बात नहीं, खुशकिस्मत थी हमारे हाथ से गई। तेरे हाथ से कौन सी मरी तू है? मेरे लेवल का बंदा नहीं छोड़ यार। आतिफ भाई, मैंने आपको क्या समझाया था इसके फ्रेम के बारे में? आप इसका फ्रेम कम नहीं करते। आपका आपकी वीडियोस में फ्रेम पूरा होता है, फ्रेम नहीं होना चाहिए पूरा। फ्रेम काटो ताकि आप जितनी मर्जी गेमों का गेम प्ले चिपकाओ, आप बंदे I got नजर ही ना आए। supplies. सवाल ही ये होता है। आप मेरा फ्रेम नहीं देखते? मैं कितना कम रखता हूँ फ्रेम, जान के रखता हूँ मैं तो। 16:9 का। आखिरकार मिल ही गई ढूंढने को। यार बर्बादी अब तुझे मिलनी है जो तू चाहता है। हाँ एंड में पड़ गई, नहीं उठाया। सुप्रेसर भी पड़ा था एक जगह पे।
यहाँ पे सामने Marked a पड़ी थी एंड location. में दूसरी साइड। Okay. ओए ओके और दूंगा पापा की कसम। तू मेरे डबल दाने बंदा नहीं श्योर यार। अभी ड्रॉप गिरा हुआ है हमारे साथ ही। Marked गिरा an airdrop. क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। मैं तो दिल बाग बाग सिंह हो गया यहाँ पे। 7 की रज की गोलियां फेंकी मैंने। यार यार को मरवा दिया, अपनी लूट में लग गया। यार तो पूरा हो गया, तो तेरा दिल बाग बाग क्या, तेरा दिल बड़ा कुछ होगा लांती। अली बे पेते से वो गुजरावे। कोई स्कोप मिल जावे। सही खेल गया भाई, मैं क्या करूं, सही खेल गया भाई। स्कोप दिल्ली नहीं के मिला, याद है। 2x भी नहीं मिला, क्या बात है। वो आजा भाई, ये ले मैं यहाँ से बाहर आ जाऊंगा। इसे कहते हैं सिर पे खड़ा होना। मैं क्या आ गया, थोड़ा सा आगे आगे मैं स्कोप ढूंढ रहा हूँ यहाँ पे। Watch out. इतने सबर के बाद पता है कौन सा स्कोप मिला? 2x। नहीं मान वाला, और खुदा की किस नेमत को जुटलाओगे तुम। Okay. आज हो गया, माइक नहीं ऑन कर रहा, क्या बात है। कौन है Marked a vehicle. ये, क्या बात है यार, ये तो दिल की बात कह दी आप। अब आपको कि सही खेल गया, यहाँ से भाई। अब आपको कि सही खेल गया। फायर आया। गेम लैग हो रही है क्या?
होगा आतिफ भाई आल पे किसी, आतिफ भाई 7 स्क्वाड को आसपास है। आल पे किसी की बग आ रही है, निकलो फटाफट। ये आल पे किसी का भी अभी आवाज आई है, आपके क्लोज कोई आ रहा है, ये आ रहा है या फिर कोई है आपके पास, या तो आप पे रश करेगा, अगर पोजीशन ले लो फिर। उनका बगैर साथी कोई आल पे बग कर रहा है। पूछूं इस किसी के साइड पे हाल तो पे कोई लूट ही है नहीं है। आसपास? क्या ख्याल है? अच्छा हॉल पे जो चैलेंज भी देना फिर। मरवाएगा ना, हॉल पे हाँ फटाफट। जो भी मरवाएगा ना, हेलो हेलो, हेलो हेलो, ओए कोई फिरता है यहाँ पे? हेलो हेलो। नहीं कोई यहाँ पे नहीं है, आई थिंक चले गए वो। गाड़ी पे होंगे, गाड़ी क्रॉस करी होगी उनकी। I need a scope. मेरी याद नहीं आ रही आपको? बाहर बैठ गए थे फाइनली। अब तो सस्पेक्टेड ऑन हुआ मेरा, अब जाके। अच्छा ये हैदर बता रहा है होगी ने चैनल बनाया अपना, सच्ची? मजाक तो नहीं कर रहा? क्या कर रहा था यार। क्या ओलिविया लवर? I got supplies. यार यार ओगी का तो यही ना है ना। Watch out. आप आगे मत जाओ, आपको कवर नहीं है, आगे मत जाओ अभी, अभी आगे मत जाओ। रैप को रास की तरफ मैंने लगा। वो बंदे जा रहे हैं, गाड़ी गई है, Watch ट्रैप रात out. के अंदर गई है। इस- यहाँ Marked पे a ओगी मारा location. रियल था, पिछले सीजन को शूट करना हुआ तो। यहाँ Marked a पे भी बंदे location. हैं। जिस घर पे मार के इधर बंदे हैं। कितने? यहाँ पे आते भी एक नेड बंदा करो, भागता हुआ नजर आता भाग के मारना ताकि छत पे जाए। है। बैल्कनी में डालो, बैल्कनी में डालो, खिड़की में। छत पे ही है। ओ भाई साहब, कमाल। Watch out. आते भाई लेफ्ट वाले घर में भी है, आते भाई लेफ्ट वाले घर में भी है। Marked a इधर बंदा था, location. Marked a इधर भी location. बंदा है। आते भाई वो उसकी बैल्कनी में भी ये बंदा नॉक, है। Marked a ये नॉक। location. भाई साहब आते भाई उस बिल्डिंग में रेस्ट कर दो, यहाँ पे बग्गी है। ये दो बंदे थे। यार ईमान, ईमान से मैं होता मैंने चले जाना। यहाँ वाला बंदा नॉक है, किल हो गया। ये खुद ही मर गया। बेबी कैसे मर गया, जोन से। अपने आप ही मरेगा। हाँ